हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल सुनीता's किचन मैजिक। आज मैं आपके लिए बना रही हूँ बीटरूट कटलेट या टिक्की, जो कि बहुत ही हेल्दी एंड टेस्टी हैं। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है। एक कढ़ाई में मैंने 2 टेबलस्पून तेल गरम कर लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ 2 मीडियम साइज की प्याज। इसको थोड़ा सा भून लेंगे। इसमें मैं डाल रही हूँ 1 कप ग्रेट किया हुआ बीटरूट। इसको थोड़ा सा भून लेंगे। इससे क्या होगा ना, इसका जो रॉ टेस्ट है वो चला जाएगा। इसमें मैं डाल रही हूँ 1 गाजर ग्रेट की हुई, थोड़ी सी कैप्सिकम, 1 कप कैबेज या पत्ता गोभी, थोड़े से मटर। आप चाहें तो कोई भी अपनी मन मर्जी की सब्जी इसमें डाल सकते हैं, जो भी बच्चों को पसंद हो। इसमें मैं डाल रही हूँ 3 मीडियम साइज़ के मैंने आलू बॉईल कर लिए थे, उनको मैंने ग्रेट कर लिया है। और इसको 4 से 5 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे हम पका लेंगे। इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले, 1 टीस्पून नमक, हाफ टीस्पून रेड चिली पाउडर, 1 टीस्पून आमचूर पाउडर, या आप चाहें तो इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हैं, और हाफ टीस्पून गरम मसाला। सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो इसको इवनिंग स्नैक्स में खा सकते हैं, या रात को ये मसाला बना के रख दीजिए और सुबह बच्चों को टिफिन में दे सकते हैं। देखिए बच्चे कैसे खुश होकर खाते हैं। इसमें मैं डाल रही हूँ 3 टेबलस्पून ओट्स पाउडर। जो नॉर्मल ओट्स होते हैं ना, या जो रोल्ड ओट्स होते हैं, उनको मैंने पीस लिया था और वही हम इसमें डाल रहे हैं। ये हमारी बाइंडिंग में हेल्प करेंगे। इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मेरे पास थोड़ा सा पुदीना रखा हुआ है, इसको मैंने अच्छे से चॉप करके इसमें डाल दिया। ये बहुत ही अच्छी खुशबू देता है। आप चाहे तो इसमें धनिया भी डाल सकते हैं। हम इसकी टिक्की बना लेंगे, और मैंने थोड़े से वाइट तिल लिए हैं और टिक्की को दोनों तरफ से उसमें तिल लगा दिए हैं। साइड में मैंने एयर फ्रायर को 180 डिग्री पे प्री हीट करने के लिए रख दिया था 10 मिनट के लिए। जो हमारे कटलेट या टिक्की हैं उनको हम ग्रीस कर लेंगे थोड़ा सा। इनको हम एयर फ्रायर में रखेंगे और दूसरी साइड से भी इसको थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे। अब हम इसको 10 मिनट के लिए 180 डिग्री पे रख देंगे। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। लीजिए, हमारी गर्मा गर्म बीटरूट कटलेट या टिक्की एकदम रेडी है। अगर आपकी रेसिपी अच्छी लगी, काइंडली लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।